नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन न्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो रेस्पिरेटर डी सिरप का रिव्यू। रेस्पिरेटर डी सिरप जेनो फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। रेस्पिरेटर डी सिरप ड्राई कफ और एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना आदि के इलाज करती है। दोस्तों ये बेस्ट कफ सप्रेसेंट है, एंटी एलर्जिक है। रेस्पिरेटर डी लिक्विड 100 ml की प्लास्टिक बोतल में आता है। ये लंग की इमेज और एक कैप पे जेनो का नाम। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल रेस्पिरेटर डी सस्पेंशन खरीदा है। दोस्तों देखते रेस्पिरेटर डी का कंपोजिशन। दोस्तों रेस्पिरेटर डी 2 कंटेंट से बना है, डेक्स्ट्रोमिथार्फन और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट, इसे शॉर्ट में सीपीएम कहते हैं। डेक्स्ट्रोमिथार्फन ड्राई कफ का और सीपीएम सर्दी के सिम्टम्स से राहत देता है। सीपीएम बेस्ट एंटी एलर्जिक है, रनी नोज, वाटरी आइज और स्नीजिंग का सही इलाज करता है। डेक्स्ट्रोमिथार्फन बेस्ट कफ सप्रेसेंट है, इसके साइड इफेक्ट है जैसे कि स्टमक अपसेट, ड्राउजीनेस। रेस्पिरेटर डी का फ्लेवर मेंथोल का है, जो सभी बच्चों पसंद करते हैं। सिरप टेस्टी है, इसे बच्चों से दूर रखें, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल खत्म कर सकते हैं। इसकी मात्रा डॉक्टर तय करेगा, क्योंकि ये वजन के हिसाब से देनी पड़ती है। ये शुगर एज रखे, ये विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना खरीदे। ये सभी एक्सपर्ट डॉक्टर की पसंद है। ये सेफ है, इफेक्टिव है, सस्ता भी है। इसकी कीमत है सिर्फ 58 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।